ओम श्री बटुकनाथ भैरवाय नमः। अथ श्री काल भैरवाय नमः। अथ श्री बटुकनाथ भैरवः अष्टोत्तर शतनाम पूजनम्। ओम अतितीक्ष्ण महाकाय कल्पांत दहनोपमा भैरवाय नमस्तुभ्यं मनुज्ञान दातुमर्हसि। श्री बटुकनाथ भैरवाय नमः। श्री काल भैरवाय नमः। अथ पूजनम्। ओम ह्रीं भैरवाय नमः। ओम ह्रीं भूतनाथाय नमः। ओम ह्रीं भूतात्मने नमः। ओम ह्रीं भूतभावनाय नमः। ओम ह्रीं क्षेत्रज्ञाय नमः। ओम ह्रीं क्षेत्रपालाय नमः। ओम ह्रीं क्षेत्रदाय नमः। ओम ह्रीं क्षत्रियाय नमः। ओम ह्रीं विराजे नमः। ओम ह्रीं श्मशानवासिने नमः। ओम ह्रीं मांसासिने नमः। ओम ह्रीं खर्परासिने नमः। ओम ह्रीं स्मन्रातकाय नमः। ओम ह्रीं रक्तपाय नमः। ओम ह्रीं पानपाय नमः। ओम ह्रीं सिद्धाय नमः। ओम ह्रीं सिद्धिदाय नमः। ओम ह्रीं सिद्धिसेविताय नमः। ओम ह्रीं कंकालाय नमः। ओम ह्रीं कालशमनाय नमः। ओम ह्रीं कलाकाष्ठाय नमः। ओम ह्रीं तनये नमः। ओम ह्रीं कवये नमः। ओम ह्रीं त्रिनेत्राय नमः। ओम ह्रीं योगिनीपतये नमः। ओम ह्रीं धनदाय नमः। ओम ह्रीं धनहारणे नमः। ओम ह्रीं धनवते नमः। ओम ह्रीं प्रीतिवर्धनाय नमः। ओम ह्रीं नागहाराय नमः। ओम ह्रीं नागपाशाय नमः। ओम ह्रीं व्योमकेशाय नमः। ओम ह्रीं कपालभृते नमः। ओम ह्रीं कालाय नमः। ओम ह्रीं कपालमालिने नमः। ओम ह्रीं कमनीयाय नमः। ओम ह्रीं कलानिधये नमः। ओम ह्रीं त्रिलोचनाय नमः। ओम ह्रीं ज्वलनेत्राय नमः। ओम ह्रीं त्रिशिखिने नमः। ओम ह्रीं त्रिलोकेशाय नमः। ओम ह्रीं त्रिनेत्रतनयाय नमः। ओम ह्रीं डिम्भाय नमः। ओम ह्रीं शांताय नमः। ओम ह्रीं शांतजनप्रियाय नमः। ओम ह्रीं बटुकाय नमः। ओम ह्रीं बहुवेशाय नमः। ओम ह्रीं खड्गवागधारकाय नमः। ओम ह्रीं भूताध्यक्षाय नमः। ओम ह्रीं पशुपतये नमः। ओम ह्रीं भिक्षुकाय नमः।
ॐ ह्रीं परिचारकाय नमः। ॐ ह्रीं धूर्ताय नमः। ॐ ह्रीं दिगम्बराय नमः। ॐ ह्रीं सराय नमः। ॐ ह्रीं हरिणे नमः। ॐ ह्रीं पाण्डुलोचनायै नमः। ॐ ह्रीं प्रशान्ताय नमः। ॐ ह्रीं शान्तिदाय नमः। ॐ ह्रीं सिद्धिदाय नमः। ॐ ह्रीं शङ्करप्रियबान्धवाय नमः। ॐ ह्रीं अष्टमूर्तये नमः। ॐ ह्रीं निधीशाय नमः। ॐ ह्रीं ज्ञानचक्षुषे नमः। ॐ ह्रीं तपोमयाय नमः। ॐ ह्रीं अष्टधाराय नमः। ॐ ह्रीं षडाधाराय नमः। ॐ ह्रीं सर्पयुक्ताय नमः। ॐ ह्रीं शिखीशखाय नमः। ॐ ह्रीं भूधराय नमः। ॐ ह्रीं भूधराधीशाय नमः। ॐ ह्रीं भूपतये नमः। ॐ ह्रीं भूधरात्मजाय नमः। ॐ ह्रीं कंकालधारिणे नमः। ॐ ह्रीं मुण्डिने नमः। ॐ ह्रीं नागयज्ञोपवीतः पते नमः। ॐ ह्रीं जम्भणाय नमः। ॐ ह्रीं मोहनाय नमः। ॐ ह्रीं स्तम्भिने नमः। ॐ ह्रीं मारणाय नमः। ॐ ह्रीं शोभणाय नमः। ॐ ह्रीं शुद्धनीलाञ्जनः प्राख्याय नमः। ॐ ह्रीं दैत्याधने नमः। ॐ ह्रीं मुण्डभूषिताय नमः। ॐ ह्रीं बलिभुजे नमः। ॐ ह्रीं बलिभुजन्नाथाय नमः। ॐ ह्रीं बलाय नमः। ॐ ह्रीं बलपराक्रमाय नमः। ॐ ह्रीं सर्वापत्तरणाय नमः। ॐ ह्रीं दुर्गाय नमः। ॐ ह्रीं दुष्टभूषिताय नमः। ॐ ह्रीं कामिने नमः। ॐ ह्रीं कलानिधये नमः। ॐ ह्रीं कान्ताय नमः। ॐ ह्रीं कामिनी वशः कृद्धिसिने नमः। ॐ ह्रीं सर्वसिद्धिप्रदाय नमः। ॐ ह्रीं वेद्याय नमः। ॐ ह्रीं प्रभवे नमः। ॐ ह्रीं विष्णवे नमः। इस प्रकार से जो इस बटुक भैरव अष्टोत्तर शतनाम का नित्य ही जप करता है अथवा इस जप का श्रवण करता है तो भगवान भोलेनाथ और बटुक भैरव की उसके ऊपर कृपा होती है और भगवान की कृपा से उसके घर में सुख शांति समृद्धि बनी रहती है। क्योंकि भैरव जी जो है भगवान काशी विश्वनाथ भगवान के क्षेत्रपाल हैं, काशी के क्षेत्राधिपति हैं और बिना उनकी आज्ञा के भगवान उनकी पूजा के भगवान शिव की पूजा भी अधूरी है। इसलिए हमें विशेषकर श्रावण मास में भगवान भोलेनाथ की पूजा के साथ साथ में बटुक भैरव काल भैरव महाराज का पूजन और जप अवश्य करना चाहिए। बोलो काल भैरव भगवान की जय।